इस वीडियो में अलार्म्स एंड टाइमर्स मॉड्यूल के ऑप्शंस क्या क्या हैं देखेंगे। वर्डी ऐप ओपन करने के बाद होम स्क्रीन में जाइए और यहाँ पे जो जनरल दिख रहा है यहाँ पे अलार्म्स एंड टाइमर्स सेलेक्ट कीजिए। तो सेलेक्ट करने के बाद जो नीचे जो दिख रहे हैं ये सारे अलार्म एंड टाइमर्स के वॉइस कमांड्स हैं। तो इसमें से जो फर्स्ट वाला जो दिख रहा है नंबर जो कि ब्रैकेट में है, मिनट्स के लिए अलार्म रखो। जो भी आप नंबर बोल के उतने मिनट्स के लिए अलार्म रखो बोलेंगे तो वो उतने मिनट का अलार्म या फिर टाइमर रखेगी। उसी को अलग अलग तरीकों से बोल सकते हैं। ये पूरा एक ही वॉइस कमांड है जिसके अलग अलग वेरिएशंस हैं। तो मिनट्स के लिए ये इतने डिफरेंट वेरिएशंस में आप बोल सकते हैं। वैसे ही घंटों का रखना है, आवर्स का रखना है, तो घंटों के लिए ये अलग अलग वेरिएशन वॉइस कमांड्स हैं। और उसके नीचे पर्टिकुलर डेट पे, इस महीने के ये डेट पे, पर्टिकुलर डेट पे अगर रखना है तो वो इस तरह से बोलना पड़ेगा, इस महीने के डेट बोल के को अलार्म रखो ऐसे। तो उसके नीचे जो है अलार्म ऑफ करो, अलार्म अगर बज रहा है तो फिर अलार्म ऑफ करो बोलेंगे तो वो ऑफ हो जाएगा। अभी जो अलार्म रखा है उसको कैंसिल करना है तो उसको अलार्म कैंसिल करो बोलेंगे तो कैंसिल हो जाएगा। वैसे ही उसके बाद वाला कमांड अलार्म है क्या, अगर उसको पूछेंगे कि अलार्म है क्या तो कुछ अलार्म है तो वो बताएगी कि फलाना ऐसे अलार्म है। तो लास्ट ऑप्शन है AM PM, अभी 2 PM को अलार्म रखो, 3 PM को, ऐसे अगर रखना है तो उसको इन डिफरेंट वेरिएशंस में बोल सकते हैं। या फिर 2 PM को मुझे जगाओ बोलेंगे तब भी वो 2 PM को अलार्म ऐड करेंगे। तो अभी वन बाय वन एक देखते हैं कि ये कैसे एग्जीक्यूट होते हैं। तो इनमें से मैं फर्स्ट वाला मिनट्स का अलार्म रख रहा हूं। इसके लिए आप राइट कॉर्नर पे जो माइक दिख रहा है उसको टैप करके जो भी यहाँ पे लिखा है उसका एज इट इज ऐसे ही बोलेंगे तो वो एग्जीक्यूट हो जाएंगे। 2 मिनट का टाइमर रखो। 2 minute का टाइमर रखा है। तो उसने 2 मिनट का टाइमर रखा है। ऐसे ही अगर घंटों का टाइमर चाहिए तो घंटों का टाइमर रख सकते हैं, और पर्टिकुलर डेट का चाहिए तो डेट का रख सकते हैं। डेट का एक बार एक ट्राई करते हैं। इस महीने के 15 को अलार्म रखो। December 15th, 2019, 1:19:37 PM alarm रखा है। तो पर्टिकुलर डेट पे जो भी है वो अलार्म रखा है वो बोलेगी वो। तो अभी उसको हम पूछेंगे कि अलार्म है क्या तो बताएगी। या फिर आप ये 3 जो वॉइस कमांड्स दिख रहे हैं इस पे टैप भी करेंगे तो वो एग्जीक्यूट हो जाएंगे। अभी उसको अलार्म है क्या पे मैं टैप कर रहा हूँ। To alarm high 12/15/2019 1:19:37 PM 2 minutes। तो वो अलार्म है, वो जो अलार्म है वो उसने वो बताया। ये अलार्म अगर बज रहा है तो उसको ऑफ करने के लिए इस पे आप सीधा अलार्म ऑफ करो पे टैप करेंगे तब भी हो जाएगा। या फिर आप वॉइस कमांड से बोलेंगे अलार्म ऑफ करो तब भी वो अलार्म ऑफ हो जाएगा। और अलार्म अगर कैंसिल करना है तो ये नीचे वाला अलार्म कैंसिल करो, उसको वॉइस से भी बोलेंगे हो जाएगा। फिर उसके ऊपर टैप करेंगे तभी वो अलार्म ऑफ हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। ठीक है। सेम अलार्म ऑप्शंस आप अलार्म्स एंड टाइमर्स मॉड्यूल में भी देख सकते हैं। यहाँ से हमने जितने जो अलार्म्स रखे हैं वो सारे इधर दिखेंगे, जो कि 2 मिनट्स अलार्म अभी जो हम लोगों ने रखा है, और ये डेट का अलार्म है 15 दिसंबर के लिए रखा है। तो ये सारे अलार्म जितने हैं वो दिखेंगे। ऊपर जो दिख रहे हैं ये रूटीन मैसेज अलार्म्स है। अभी मैं दिखाऊंगा ये भी कैसे ऐड करेंगे। तो 2 मिनट हो गया इसलिए वो अलार्म बज रहा है। अभी मैं यहाँ जाके अलार्म ऑफ करो पे टैप कर रहा हूँ तो वो अलार्म ऑफ हो जाएगा। या फिर आप वॉइस कमांड से भी बोल सकते हैं अलार्म ऑफ करो। तो वापस मैं अलार्म एंड टाइमर्स मॉड्यूल में जा रहा हूँ। ठीक है। जैसे 2 मिनट का टाइमर हो गया तो इसलिए वो नीचे लिस्ट में से टाइमर्स एंड अलार्म्स के लिस्ट में से उसको हटा दिया। तो मैं ये
मैसेज रूटीन अलार्म्स के बारे में बोल रहा था। अगर ये मैसेज वाला अलार्म आपको ऐड करना है तो आप अलार्म एंड टाइमर्स मॉड्यूल में आइए। यहाँ पे आपको अलार्म का साउंड सेलेक्ट करने का ऑप्शन भी मिलेगा। ये ड्रॉप डाउन पे टैप करेंगे तो यहाँ पे आपको जो अलार्म साउंड चाहिए वो अलार्म साउंड सेलेक्ट कीजिए। तो अलार्म जैसे बजेगा तो वो जो सेलेक्ट किया है साउंड आप वो बजेगा। आपको अगर रूटीन मैसेज अलार्म्स अगर ऐड करने हैं तो इस प्लस बटन पे टैप करना पड़ेगा। जैसे आप प्लस बटन पे टैप करेंगे तो ये वाला स्क्रीन आएगा। इसमें आप अलार्म का टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं और ये मैसेज अलार्म हर रोज हर दिन रिपीट करना है तो ये एवरीडे वाला ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए, या फिर खाली वीकडेज में ही अलार्म रिपीट करना है तो सेकेंड ऑप्शन ये वीकडेज, या फिर थर्ड ऑप्शन वीकडेज, या फिर वीकेंड में करना है तो सेकेंड ऑप्शन, या फिर खाली आज के दिन केवल आज सेलेक्ट करेंगे तो खाली आज के दिन ये मैसेज अलार्म बजेगा। उसके बाद वो कंटिन्यू नहीं होगा। तो उसके नीचे है अलार्म मैसेज। अलार्म मैसेज में आप जो टाइप करेंगे वो अलार्म मैसेज वो पढ़ेगी डिवाइस। तो पहले मैं यहाँ पे टाइम सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये 1:30 हुए हैं तो 1:25 पे मैंने सेलेक्ट किया टाइम, ओके। और यहाँ पे एवरीडे ऑप्शन सेलेक्ट किया है और मैसेज में सपोज मुझे हिंदी में इसको बुलवाना है तो फिर मैं सीधा हिंदी में ही इसको टाइप करूंगा कि भाई मुझे शुगर गोली लेना है तो उसको रिमाइंड करो। शुगर गोली खा लो। तो इस मैसेज बॉक्स में आप जो टाइप करेंगे वो पढ़ेंगे, वो पढ़ के सुनाएगी वो। और ये मैसेज कितनी बार रिपीट करना है नीचे यहाँ पे है, और उसके ऊपर जो प्ले का बटन दिख रहा है जो आपने टाइप किया है वो कैसे बोलेगी उसको चेक करने के लिए आप वो जो प्ले का बटन टैप करेंगे शुगर गोली खा लो तो वैसे बोलेगी वो शुगर गोली खा लो। अब बाकी का जो भी मैसेज रखना है वो मैसेज रखिए और यहाँ पे रिपीट में कितनी बार उस मैसेज को रिपीट करना है वो डालिए 5 और मैं सेव कर रहा हूँ इसको। Alarm set for every day at 13:25 p.m. तो पर्टिकुलर टाइम पे अलार्म ऐड कर लिया। जो अभी रूटीन मैसेज अलार्म हम लोगों ने जो ऐड किया वो यहाँ पे नीचे दिख रहा है। शुगर गोली खा लो ये 5 बार रिपीट होगा 1:25 पे। अभी वो 1 मिनट में वो अलार्म बजना चाहिए। देखते हैं अभी वो बजेगा। तो अलार्म Sugar गोली खा लो, शुगर गोली खा लो, शुगर गोली खा लो, शुगर गोली खा लो, शुगर गोली खा लो। तो ऐसे जैसे वो अलार्म का टाइम होगा जो मैसेज हम लोगों ने जो टाइप किया है वो मैसेज को वो जितनी बार रिपीट करने के लिए बोला उतनी बार वो रिपीट करेंगे। वैसे आप अलार्म मैसेज में जो भी टाइप करेंगे उसको पढ़ेगी। आप इंग्लिश टाइप करेंगे तो इंग्लिश को पढ़ेगी, आप हिंदी को इंग्लिश में टाइप करेंगे तो वो जैसे जो लिखा है वैसे वो पढ़ के सुनाएगी आप। और ये अलार्म्स एंड टाइमर्स मॉड्यूल पूरा का पूरा ऑफलाइन में काम करता है, इसके लिए इंटरनेट की जरूरत नहीं है। डिलीट अलार्म दिखाना भूल गया मैं। तो अगर आपको किसी अलार्म को डिलीट करना है तो जो लिस्ट यहाँ पे जो दिख रहा है उसको सिलेक्ट कीजिए और ऊपर आपको डिलीट का बटन इनेबल हो जाएगा। तो उस बटन पे टैप कीजिए तो वो डिलीट हो जाएगा। कंफर्मेशन पूछ रहा है कि डिलीट करो तो डिलीट।